દેશભરમાં ઇન્દોરના દંપતી રાજા રઘુવંશી અને સોનમ રઘુવંશી ગુમ થવાની ચર્ચા હતી આ ઘટનામાં મહત્વના સમાચાર સામે આવ્યા છે મૃતક રાજા રઘુવંશીની પત્ની સોનમે ઉત્તર પ્રદેશના નંદગંજ પોલીસ સ્ટેશનમાં આત્મસમર્પણ કર્યું છે તેમજ પોલીસે મધ્યપ્રદેશના ત્રણ હુમલાખોરોની પણ ધરપકડ કરી છે ઇન્દોરનું આ દંપતી લગ્ન બાદ મેઘાલય હનીમૂન માટે ગયું હતું અને ત્યારબાદ તેઓ ગુમ થઈ ગયા હતા

तो तत्काल सूचना का संज्ञान लेते हुए एस ओ फोर्स के साथ वहाँ मौके पर पहुँचे और वहाँ पर सोनम नाम की एक महिला वहाँ पे मिली जिसको फौरन वहाँ से रिकवर करके डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ले जाया गया वहाँ पर प्रारंभिक उपचार कराया गया और फिर उपचार के बाद उनको वन स्टॉप सेंटर में आ, ले जाया गया इस समय वो वर्तमान में वन स्टॉप सेंटर में है आ, इसमें कुछ जानकारियाँ प्राप्त हुई हैं और मेघालय पुलिस और मध्य प्रदेश पुलिस के लगातार हम लोग संपर्क में हैं, बहुत ही जल्दी उनकी टीम यहाँ पर आएगी और जो सोनम है अप किया गया है जिसमें एक कुशवाहा है जो की नंदबाग का रहने वाला, दूसरा चौहान है, है और तीसरा जो सस्पेक्ट है, सस्पेक्ट है, और वो आकाश है, तो ये लोगों को फिलहाल राउंड अप कर लिया गया है शिलोंग पुलिस इंदौर में ही है चौथा आनंद है जो की अभी अभी फरार है ये आनंद इंदौर का ही है और अभी इसमें फिलहाल चौथे जो सस्पेक्ट है उसके लिए भी लगातार इंदौर पुलिस जो जो जितना भी जो सहयोग है वो por ele escolher a carriz.